बस एक बार इस काढ़े का सेवन कर लो, आपकी पुरानी सी पुरानी खांसी, सर्दी, जुकाम और बुखार की समस्या हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों अगर आप इन सभी समस्याओं से परेशान हैं और इसके लिए आप तरह तरह के उपचार करते हैं और तरह तरह के दवाइयाँ खाते हैं, फिर भी इससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ता है, तो दोस्तों बस हमारे बताए गए इस रेमेडी को एक बार ज़रूर अपनाएं और आप अपनी इन सभी समस्याओं को हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म करें। तो दोस्तों आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए आइए जान लेते हैं कि इस नुस्खे को कैसे बनाएं और इस नुस्खे को बनाने के लिए हमें किन किन इंग्रेडिएंटों का इस्तेमाल करनी है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सबसे पहले लेना होगा वह है दोस्तों पानी। दोस्तों आप एक छोटी सी कटोरी में लगभग 100 से 150 ग्राम की मात्रा में पानी को ले लें। दोस्तों आप लगभग 150 ग्राम की मात्रा में एक छोटी सी कटोरी में पानी को ले लें। दोस्तों अब इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको फर्स्ट सामग्री का इस्तेमाल करनी है, वह है दोस्तों नमक। दोस्तों नमक हमारे गले में खराश को ख़त्म करने में बहुत ही मदद करता है। दोस्तों आप अपने घरों में जो नमक का यूज करते हैं उसी नमक को आप लगभग 1.5 चम्मच की मात्रा में आप इस पानी में मिला लें। दोस्तों अब आपको इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट को ऐड करनी है, वह है दोस्तों काली मिर्च का पाउडर। दोस्तों आप काली मिर्च के 10 से 12 दाने को ले लें और उसको कूट करके पाउडर बना लें, जैसे कि दोस्तों मैं पहले से बना करके रखा हूँ, आप देख सकते हैं। दोस्तों आप इसके पाउडर को आप इस पानी में मिला लें। दोस्तों अब इन सभी इंग्रेडिएंटों को आपस में अच्छी तरह से मिला लें। दोस्तों अब आपको इसमें नेक्स्ट और इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट को शामिल करनी है, वह है दोस्तों अदरक। दोस्तों अदरक हमारे बलगम खांसी, सूखी खांसी और हमारी बुखार को जड़ से ख़त्म करने में बहुत ही मदद करता है। दोस्तों अदरक में बहुत सारी औषधीय गुण पाई जाती हैं। दोस्तों आप अदरक के एक छोटे टुकड़े को ले लें और इसको पीस करके इसका भी पेस्ट तैयार कर लें, जैसे कि दोस्तों मैं पहले से पीस करके तैयार करके रखा हूँ, आप देख सकते हैं। दोस्तों अब इस अदरक के पेस्ट को आप इसमें मिला लें। दोस्तों अब इन सभी इंग्रेडिएंटों को आपस में अच्छी तरह से मिला करके इस पानी को आप आग के सहारे उबाल लें, जैसे कि दोस्तों मैं उबाल रहा हूँ, आप देख सकते हैं। दोस्तों जब यह काढ़ा उबल जाए तो आप इसे थोड़ा गुनगुना होने के लिए छोड़ दें। दोस्तों जब यह थोड़ा गुनगुना हो जाए तो आपको क्या करना है, एक गिलास ले लेना है और दोस्तों छाननी की सहायता से आप इस काढ़े को आप इस गिलास में छान लें। दोस्तों मैं बताऊंगा कि इसका सेवन बुजुर्ग कितने मात्रा में कर सकते हैं और बच्चे कितने मात्रा में कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आपका नुस्खा बन करके तैयार हो गया है। अब आइए जान लेते हैं इस नुस्खे का सेवन कैसे करना है और कब करना है, और दोस्तों इस नुस्खे का सेवन बुजुर्ग कितने खुराक में कर सकते हैं और बच्चे कितने खुराक में कर सकते हैं। दोस्तों इस नुस्खे का सेवन आप रोजाना सुबह और शाम और दोपहर में, दोस्तों इस नुस्खे का सेवन आप एक दिन में 3 बार करें। दोस्तों अगर इस नुस्खे का सेवन आप एक दिन में 3 बार कर लेते हैं तो आप अपनी सर्दी, खांसी, जुकाम और बुखार की समस्या से छुटकारा पा सकेंगे। दोस्तों इस नुस्खे का सेवन बुजुर्ग लगभग आधे गिलास की मात्रा में कर सकते हैं और दोस्तों बच्चों को इस नुस्खे का सेवन आधे गिलास के 1/4 भाग करना है। दोस्तों अगर इस क्रिया को बुजुर्ग हो या बच्चे, दोस्तों अगर इस क्रिया को 2 दिनों तक कर लेते हैं तो आप इन सभी समस्याओं से छुटकारा पा सकेंगे। तो दोस्तों आज की जानकारी हमारी यहीं तक। उम्मीद करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आज ही जाइए और इस नुस्खे को तैयार कीजिए और आप अपनी इन सभी समस्याओं से छुटकारा पाइए। दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक लाइक कर दीजिए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों आपका लाइक और सब्सक्राइब करना ही हमारी मेहनत का फल होता है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।